वो आप सब उम्मीद करते हैं आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं हूँ गोंगलो, तो मेरे साथ मौजूद हैं बोट। तो अभी हम दुकान पे आए, हम शॉप पे आए, तो आपको सारी एंड कहानी में बताता हूँ। शॉप पे आई आपको मैं बताता हूँ। ये देखें पानी कितना आ रहा है ना, ये दरअसल ये देखें आप ये शेल्टर आप देखते हैं। शेल्टर होता है यहाँ तक ऊपर तक, फुल ऊपर तक होते हैं। ये शेल्टर इधर क्यों आया? बारिश बहुत ज़्यादा है जिसकी वजह से शेल्टर है। तो आप वीडियो देख रहे हैं मेरी और चैनल सब्सक्राइब करें, साथ करीड़ी भी लग चुकी है। तो ये देखें, ये आपको शायरी नजर है, ये छोटी जब बताओगे। ये देखें अगर आपको यकीन नहीं आती, ये देखें अगर आपको यकीन नहीं आता, ये देख सकते हैं हमारे यहाँ पे। तो बादल गराई रहे, बहुत ही अच्छा मौसम है, बहुत ही ज़बरदस्त मौसम है। पानी चलने लगे तो यहाँ पानी पूरा अंदर आ रहा है, तो थोड़ा और नीचे करना पड़ेगा। लाइट पीछे से लाइट नहीं लगेगी। और तो फ्रेंड्स, आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ बेल आइकन को भी प्रेस करो ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल सके। तो मोहम्मद अभी हिफ्ज़ कुरान बन चुका है या नहीं, ये बता दो यार। फिर बन चुकी हो माशाल्लाह सरकार हो, गुड यार पहले टॉपी रखे ना। इसकी आपको मैं एक मज़े की कहानी है। बहुत ही ज़्यादा जीनियस बच्चे है, बहुत ही ज़्यादा पढ़ने वाला बच्चा है। इसने पहले स्कूल में लगा, पहले इसने स्कूल में एडमिशन लिया, वहाँ की इसने बुक्स ली, वहाँ पे इसने ट्यूशन लिया। और लेकिन फिर क्या हुआ, फिर लॉकडाउन हो गया, कोरोना वायरस आ गया, इसकी वजह से लॉकडाउन हो गया। लॉकडाउन में इसने क्या किया यार, बहुत जीनियस बच्चे। देखो इसने कितना, इसके घर के पास एक मदरसा है, वहाँ पे कितने बच्चे होते हैं ट्यूशन में? हाँ सॉरी, मदरसे में 6 बच्चे होते हैं। वहाँ पे लॉकडाउन नहीं है, मदरसा बंद नहीं है, 6 बच्चे हिफ्ज़ करते हैं, बाकी बच्चों को छुट्टियाँ जो दिन के वक्त पढ़ते हैं। तो इसने भी सोचा यार मेरा इतना टाइम है, मैं अपना टाइम क्यों वेस्ट करूँ। इसने फिर सोचा कि मैं हिफ्ज़ कुरान कर लेता हूँ। बहुत ही अच्छी बात है इसकी, इस बात पे मैं इसके बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करता हूँ। यार मोहम्मद आपने बहुत अच्छा काम किया, आपका नाम भी बहुत प्यारा है, आप हो भी बहुत प्यारे। अल्लाह पाक आपको बहुत कामयाबियाँ दें, बहुत तरक्कियाँ दें। तो फ्रेंड्स, आपको बाहर का माहौल बताते हैं, बाहर का कैसा माहौल जा रहा है यार अभी। ओ यार देखो फ्रेंड्स, कैसी बारिश हो रही है, ये देखिए। और मौसम देखिए, आए मौसम कितना प्यारा है, और बारिश देखिए कितनी ज़्यादा हो रही है। ये पानी देखिए सड़क में से जा रहा है, और ये देखिए कितना प्यारा मौसम है माशाल्लाह। नीचे देखें, बहुत ज़बरदस्त चल रहा है। वाचिंग मेरे प्यारे व्यूअर्स, मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, मेरे प्यारे लाइक करने वाले, कमेंट करने वाले, सबका थैंक यू। आपको इस वीडियो को अगर पसंद आई हो तो लाजमी लाइक कीजिएगा, लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा मेरा चैनल, लाजमी कमेंट नीचे कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने सोचा कि यार मैं अब शॉप पे आया हूँ, मेरे अबू घर पे रोटी खा रहे थे, मैं शॉप पे आया, मैंने सोचा यार ये बात लगी है, किस छोटा सा क्लिप आगे अपने फ्रेंड वीडियो के आए अंदर दुकान में। ये देखिए तो पूरा गीले यार, पूरा गीले, पूरा फुल गीले। ये अब्दुल्ला इतने गीले क्यों हो? ओए बुखार हो जाएगा, ओए बुखार हो जाएगा। देखो ना ये पापड़ खा रहा है। Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and